ତାର ଯୋଉ ପାଠ୍ୟପୁସ୍ତକ ଅନ୍ତର୍ଗତ ପ୍ରଶ୍ନାବଳୀର ଉତ୍ତର ଆଲୋଚନା ଏକ ନମ୍ବରରେ ଆମର ଦେଇଛି ବିପରୀତ ଅର୍ଥବୋଧକ ଶବ୍ଦ ଲେଖ ଆମେ ବିପରୀତ ଅର୍ଥବୋଧକ ଶବ୍ଦ ଲେଖିବା ପ୍ରଥମେ ଦେଇଛି ଡେଙ୍ଗା ଡେଙ୍ଗାର କ'ଣ ହେବ ବାଙ୍ଗରା କୃତକାର୍ଯ୍ୟ ଅକୃତକାର୍ଯ୍ୟ ଅଭିଶାପ ଆଶୀର୍ବାଦ ଖର୍ଚ୍ଚ ରୋଜଗାର ଆଦେଶ ଅନାଦେଶ ସେହିପରି ଅକ୍ଷମ ସକ୍ଷମ କ୍ଷମ ଏହିପରି ତାର ବିପରୀତ ଅର୍ଥବୋଧକ ଶବ୍ଦ ଗୁଡ଼ିକ ଆମେ ଜାଣିଲେ ଏବେ ଦୁଇ ନମ୍ବରରେ ଦେଇଛି ସନ୍ଧି ବିଚ୍ଛେଦ କର ଅଳ୍ପାଧିକ ଅଳ୍ପ ଯୋଗ ଅଧିକ ଅଳ୍ପାଧିକ ଅଳ୍ପାଧିକ ଅଳ୍ପ ଯୋଗ ଅଧିକ ଉନ୍ନତି ଉନ୍ନତି କ'ଣ ହେବ ଉତ୍ ଯୋଗ ନତି ଉନ୍ନତି ଉଜ୍ଜ୍ୱଳ ଉତ୍ ଯୋଗ ଉଜ୍ଜ୍ୱଳ ଉତ୍ ଯୋଗ ତ ବା ଦ ପରେ ଜ ବା ଝ ଥିଲେ ତ ବା ଦ ସ୍ଥାନରେ ଜ ଆଦେଶ ହୁଏ ତେଣୁ ଏଠି ଉତ୍ ଯୋଗ ଉଜ୍ୱଳ ସମାନ ଉଜ୍ୱଳ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ ସନ୍ ଯୋଗ ତୁଷ୍ଟ ସନ୍ ଯୋଗ ତୁଷ୍ଟ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ ସଂଯୋଗ ସମ୍ ଯୋଗ ଯୋଗ ସମ୍ ପ୍ଲସ୍ ଯୋଗ ସଂଯୋଗ କସ୍ତମ୍ଭ ଖସ୍ତମ୍ଭ ଦେଖିବା କସ୍ତମ୍ଭରେ ଆମର ଦେଇଛି ବାମନ ଇଟାଲୀ ଆକାଶ ଚିଲିକା ରୁଷିଆ ଖସ୍ତମ୍ଭରେ ଦେଇଛି କୟାଁ ଷ୍ଟାଲିନ୍ ଚନ୍ଦ୍ର ଲୌଡ଼ି ମୁସୋଲିନ୍ ମାଛ ତ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ କସ୍ତମ୍ଭ ସହିତ ଖସ୍ତମ୍ଭକୁ ଯୋଡ଼ିବା ବାମନ ଚନ୍ଦ୍ର ଇଟାଲୀ ମୁସୋଲିନ୍ ଆକାଶ କୟାଁ ଚିଲିକା ମାଛ ରୁଷିଆ ଷ୍ଟାଲିନ୍ ଚାରି ନମ୍ବରକୁ ଯିବା ବନ୍ଧନୀ ମଧ୍ୟରୁ ଉପଯୁକ୍ତ ଶବ୍ଦ ବାଛି ଶୂନ୍ୟ ସ୍ଥାନ ପୂରଣ କର ଆମେ ଉପଯୁକ୍ତ ଶବ୍ଦ ବାଛିବା ତା ତଳେ ଆମକୁ ଦିଆହେଇଛି ଚାରିଟି ଲେଖା ଶବ୍ଦ ଅଛି ସେ ଭିତରୁ ଗୋଟିଏ ଆମେ ବାଛିକି ସେଥିରେ ପୂରଣ କରିବା ପୃଥିବୀ ବିଖ୍ୟାତ ଡ୍ୟାସ୍ ଇଟାଭାଟିରେ କାମ କରି ପିଲାଦିନେ ପେଟ ପୋଷୁଥିଲେ ପୃଥିବୀ ବିଖ୍ୟାତ କିଏ କିଏ ପିଲାଦିନେ ଇଟାଭାଟିରେ କାମ କରି ପେଟ ପୋଷୁଥିଲେ ନା ସେ ହେଉଛନ୍ତି ହିଟଲର ତେଣୁ ଏଠି ଉତ୍ତର ହେବ ହିଟଲର ବେଶୀ ଝିଅ ଜନ୍ମ ହେଲେ କେହି କେହି ତାକୁ ଡ୍ୟାସ୍ ମଣନ୍ତି ଆଶୀର୍ବାଦ ପୁରସ୍କାର ସମସ୍ୟା ଅଭିଶାପ ତ କ'ଣ ମନେ କରନ୍ତି ବେଶୀ ଝିଅ ହେଲେ ସେମାନେ କେହି କେହି ଅଭିଶାପ ମନେ କରନ୍ତି ତେଣୁ ଏଠି ଉତ୍ତର ହେବ ଅଭିଶାପ କରେ ଆମର ଅଛି ଡ୍ୟାସ୍ ଦେଶର ନାରୀ ପୁରୁଷ ଅପେକ୍ଷା ପ୍ରବଳ କେଉଁ ଦେଶର ନା ଭାରତ ବର୍ମା ଗ୍ରୀନଲାଣ୍ଡ ସ୍ୱିଜରଲାଣ୍ଡ ଆମେ ପଢ଼ିଛେ ପାଠରେ କେଉଁ ଦେଶର ବର୍ମା ଏଠି ବର୍ମା ହେବ ଶିଶୁ ଗୀତ ଏକ ଡ୍ୟାସ୍ କହିଲେ ଚଳେ ମୃଗତୃଷ୍ଣା ମନୋରଞ୍ଜନ ଖିଆଲ ମଜା ଗୀତ ଇଏ କ'ଣ ହେବ ନା ମୃଗ ତୃଷ୍ଣା ଏବେ ପାଞ୍ଚ ନମ୍ବରକୁ ଆମେ ଯିବା ତଳେ ଦିଆଯାଇଥିବା ଶବ୍ଦ ଗୁଡ଼ିକରେ ଉପସର୍ଗ ବ୍ୟବହାର କରି ନୂଆ ନୂଆ ଶବ୍ଦମାନ ଗଢ ଉପସର୍ଗ ବ୍ୟବହାର କରିବା ବ୍ୟାକରଣ ବହିରେ ଉପସର୍ଗ ଅଛି ନିଧି ନିଧି ଦେଇଛି ଏଥିରେ ଯଦି ଆମେ ଗୋଟେ ଆ ପ୍ରତ୍ୟୟ ଲଗେଇବା ନିଧିଆ ଇଏ ଗୋଟେ ଶବ୍ଦ ହେଇଯିବ ନୂତନ ଶବ୍ଦ ହେବ ସେମିତି ଦେଇଛି ବଳ ବଳରେ ଯଦି ଆମେ ପୂର୍ବରୁ ଅ ଲଗେଇବା ତାହେଲେ ଅବଳ ଅ ହେଲା ଗୋଟେ ଉପସର୍ଗ ଅବଳ ବାସ ବାସ ବାସରେ ଆମେ ସୁ ଯଦି ଲଗେଇବା ସୁ ବାସ ସୁ ହେଉଛି ଗୋଟେ ଉପସର୍ଗ ସୁ ବାସ ଘାତ ଆ ଘାତ ଆ ଲଗେଇବା ଆ ଉପସର୍ଗ ଘାତ ଆଘାତ ବାଦ ବାଦରେ ଅନୁବାଦ ଅନୁ ଉପସର୍ଗ ଲଗେଇଦେଲେ ଅନୁବାଦ ହେଲା ତ ଏଠି ହେଲା ଆମର ପାଞ୍ଚ ନମ୍ବର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଥିଲା ଏବେ ଆମର ଅଛି କ୍ଷୁଦ୍ର ଉତ୍ତରମୂଳକ ପ୍ରଶ୍ନ ଯେଉଁ ଅଛି ଛଅ ନମ୍ବରରେ ଆମର ଦେଇଛି ବାମନ ଚନ୍ଦ୍ରକୁ ହାତ ବଢ଼ାଇବା ଚେଷ୍ଟା ନିତାନ୍ତ ହାସ୍ୟାସ୍ପଦ କାହିଁକି ବାମନ ଯେତେବେଳେ ଚନ୍ଦ୍ରକୁ ହାତ ବଢ଼ଉଛି ତାହା କାହିଁକି ହାସ୍ୟାସ୍ପଦ ଅଟେ ଆମେ ତାକୁ ସଂକ୍ଷେପରେ ଲେଖିବା ଯେ ବାମନ ଏକ ଖର୍ବକାୟ ଚନ୍ଦ୍ର ବହୁ ଉଚ୍ଚରେ ଥାଆନ୍ତି ତେଣୁ ଚନ୍ଦ୍ରକୁ ଧରିବାକୁ ବାମନ ହାତ ବଢ଼େଇବା ଚେଷ୍ଟା କଲେ ହାସ୍ୟାସ୍ପଦ କାରଣ ସେ କେବେ ମଧ୍ୟ ଚନ୍ଦ୍ରକୁ ଧରିପାରିବ ନାହିଁ ତ ଏଠି ଯେଉଁ ଦେଇଛି ବାମନ ଚନ୍ଦ୍ରକୁ ହାତ ବଢ଼େଇବା ଚେଷ୍ଟା ନିତାନ୍ତ ହାସ୍ୟାସ୍ପଦ କାହିଁକି ବାମନ ଯେହେତୁ ଖର୍ବକାୟ ମଣିଷ ଏବଂ ଚନ୍ଦ୍ର ବହୁତ ଦୂରରେ ଥାଆନ୍ତି ତେଣୁ ଯେତେବେଳେ ବାମନ ଆକାଶର ଚନ୍ଦ୍ରକୁ ହାତ ବଢ଼ାଇଥାଏ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ସେ ଚନ୍ଦ୍ରକୁ ଧରିପାରେ ନାହିଁ ତେଣୁ ଏହା ହାସ୍ୟାସ୍ପଦ ଅଟେ ଏ ହେଉଛି ତାର ସଂକ୍ଷେପର ଉତ୍ତର ସାତ ନମ୍ବର ହେଇଛି ଈଶ୍ୱର ଚନ୍ଦ୍ର ବିଦ୍ୟାସାଗର
जन्म क्यों ठारे हुई थिला से क्यों ठारे जन्म ग्रहण करी थिरे आमे पढ़ी जो आम भारत से आम भारत रे जन्म ग्रहण करी थिरे सामान्य पुजारी घरे आम भारत रे सामान्य पुजारी घरे ईश्वर चंद्र विद्यासागर जन्म ग्रहण करी थिरे इटाली रो भाग्य विधाता किए ओ तांकर जन्म क्यों ठारे हुई थिला इटाली रो भाग्य विधाता किए मुसोली दरिद्र कुमार घरे तांकर जन्म हुई थिला एको कुमार घरे तांकर जन्म हुई थिला से उचंती मुसोली केउ माने बनर मालती परी बनरे फुटी झड़ी पड़ु छंती केउ माने बनर मालती परी बनरे फुटी झड़ी पड़ु छंती ना कोटी कोटी बामन कोटी कोटी बामन पृथ्वी को आसी से माने कोन करु छंती जे बनर मालती परी बनरे फुटी छोड़ी पड़ छोड़ी तो हमरो उत्तर कौन है बा ना कोटी कोटी बामन पृथ्वी को आसी हला 60 पौटी घियो है बा ना राधा नाचिबो 60 पौटी घियो है बा ना राधा नाचिबो एको था काहे की शिक्षक माधव चंद्र कहिथिले कहा को ना लेखक को कहिथिले प्रश्न देजी जे 60 पौटी घियो है बा ना राधा नाचिबो ए जो कथाटी कहिथिले के कहिथिले शिक्षक माधव चंद्र कहिथिले त से काहे की कहिथिले लेखक को ए कथाटी से काहे की कहिथिले ना लेखक जते बेले एंट्रेंस पास करबा को हेले बही पत्र किणा हबो खोराक तांकर जो खोराक व्यवस्था करबा को पड़िबो प्रवास रे रहबा को हेले विभिन्न प्रकार आवश्यक जिनिस जोगाड़ करबा को पड़िबो तेणु ताहा जोगाड़ करबा कष्टसाध्य अटे लेखक पाई ताहा कष्टसाध्य अटे तेणु से ही अर्थ रे शिक्षक माधव चंद्र तांको एक कथाटे कहिथिले जे 60 पौटी घियो हेबो ना राधा नाचिबो माने ए जोगाड़ होई पारिले त तोर एंट्रेंस परीक्षा देवार पाई तू प्रस्तुत होई पारिबो त सेही कथा को नै कि सेही उद्देश्य रे ए कथाटे से कहिछन्ति कारण एंट्रेंस पास करबा को हेले जो पाठ पढिवार जो प्रस्तुति सेतिरे बही पत्र किणा हेबो खोराक जोगाड़ करबा को पड़िबो एवं विभिन्न जो आवश्यक जिनिस ताकू जोगाड़ करबा को पड़िबो तेणु से सब जोगाड़ हेले त से एंट्रेंस परीक्षा दे पारिबे तेणु करी से कहिछन्ति सेही अर्थ रे कहिछन्ति जे 60 पौटी घियो हेबो ना राधा नाचिबो रामकृष्ण बोस किए ओ से केउ ठारे रहथिले आमे जानिछे रामकृष्ण बोस पाठ पढ़िले कटक र जणे ख्यातनाम वकिल हरिवल्लभ बोस को से पुतुरा अटंती से पुरी र शशि निकेतन रे रहथिले हला से कोठी रहथिले ना पुरी र शशि निकेतन रे से रहथिले से होछंती किए ना कटक र जणे ख्यातनाम वकिल हरिवल्लभ बोस को तांका पुतुरा अटंती एवं से पुरी र शशि निकेतन रे रहथिले नारी जाति र महियसी प्रतिनिधि रूपे केउ माने पूजा पाउछंती बही रे हमरा दिया हैछि को मान को पूजा करा जाउछि ना नारी जाति र महियसी प्रतिनिधि भाबरे दुर्गा लक्ष्मी सरस्वती हैला पूजा पाउछंती लक्ष्मी दुर्गा सरस्वती पूजा पाउछंती बेसी झ जन्म को केही केही अभिशाप मणि थांती काहे की से माने ताको अभिशाप बोली मने करंती ना बेसी झ जन्म को केही केही अभिशाप मणि थांते ता कारण हैला जे उपयुक्त पात्र सहित विवाह करैबा क्वचित संभव पर होइथाय से जो झियर योग्यता अनुसार से ही भलिया एक योग्यता संपन्न व्यक्ति नहले पात्रटि नहले ताको विवाह करै पारिबे नाही तेणु सेथि पई ही से माने ताको अभिशाप बोली मने करथांति बेसी झियर जन्म को केही के अभिशाप मने करंती कारण हैला उपयुक्त पात्र सहित विवाह करैबा क्वचित संभव पर होइथाय केउ देशर पुरुष माने घरधंदा बुझिबा सह संतान मानकर लालन पालन करिथांती कोउ देश स्विट्जरलैंड स्विट्जरलैंड देशर पुरुष माने घरधंदा बुझिबा सहित तांकर संतान संततिंकर लालन पालन करथै जेउटा जो जेभलि आम भारत रे आम माने मा माने जेमिति लालन पालन करछन्ती सेठी बापा माने से माने स्त्री एठी जो काम करूछि सेठी पुरुष सेही काम करथै ତାପରେ ଦେଇଛି ଆମର 15 ନମ୍ବର ଦେଇଛି ରାମକୃଷ୍ଣ ବୋଷ କି ପ୍ରକାର ଲୋକ ଥିଲେ କି ପ୍ରକାର ଥିଲେ ଧର୍ମଭୀରୁ ଥିଲେ ସେ ଧର୍ମଭୀରୁ ଥିଲେ ଦୀନବନ୍ଧୁ ନରେନ୍ଦ୍ର ସିଂ ଲେଖକଙ୍କୁ କ'ଣ କହିଥିଲେ ଦୀନବନ୍ଧୁ ନରେନ୍ଦ୍ର ସିଂ ଲେଖକଙ୍କୁ କ'ଣ କହିଥିଲେ ସେ କହିଥିଲେ ଯେ ମାସିକ 20 ଟଙ୍କା ଯେତେବେଳେ ସେ ଏଣ୍ଟ୍ରାନ୍ସରେ ପାସ୍ କରିବେ
मासिक 20 टंका वृत्ति पाई से कटक रे जाई पाठ पढ़ीबा तांकर मासक 15 टंका खर्च हाबा एवं 5 टंका से लेखकन को देबे तांकर जो गां पाखर सेई नरेंद्र सिंह दिनबंधु नरेंद्र सिंह तांको कहिले जे से जदी एंट्रेंस रे पास करिवे वृत्ति आकार रे पाइबे 20 टंका एवं निजर पढा खर्च पै 15 टंका से रखिबे एवं 5 टंका देबे लेखकन को एई कथाटी से आगरु सूचना देथिले विवाहित पुओ ओ विवाहित झियो को कोन कहा जाउथिला विवाहित पुओ को भर्ता एवं विवाहित झियो को भार्या कहा जाय जे भरण पोषण करे ताको भर्ता कहा जाय एटा पुधातुर आसीछि तेनु विवाहित पुओ हेला भर्ता एवं विवाहित झियो भार्या रामकृष्ण बोस पखरे लेखकन को काहे कि पुजारी बोली मने करि ओ कारण रु कोन तांकर एमिति देखिले जे समने तांको पुजारी परि मने करि लेखकन को मुंडरे तांको मुंडरे कोन थिला सेते बेले पेंडा वाला थिला माने बहुत गुच्छा वाला पेंडा वाला थिला एवं लेखक रामकृष्ण जे पेंडा वाला थिला लेखक रामकृष्ण बोस पर घरे से अपरिचित थिबे आकर परिचित नथिबे कारण हला जे प्रथम रे तो तांकर पेंडा वाला अछि द्वितीय रे से तांकर जो काम रे से पिंधिथिले नोली पिंधिथिले एवं तृतीय रे तांको पैसा पूर्वरो अपरिचित थिबे सेथि पई से माने तांकू कोन करथिले जे पुजारी बोली मने करी रामकृष्ण बोस को घरे लेखकन को काहे कि पुजारी बोली करथि माने जेहेतु कान रे से पिंगी छंती मुंड रे बाल धरि छंती एवं आगरो से माने तांको सहित परिचित नथिले तेन करी तांकू पुजारी बोली मने करी पैसा रो अभाव पडिले लेखक कोन करथिले जेतेले तांको पाखरे पैसा रो अभाव होई जाए से कोन करथिले से उपवास रहथिले न खाई कि बहिराम रो लेखा अछि समुद्र कूल को चली जांती एवं पवन आहार करथिले उपवास रे रहथिले नतुबा से समुद्र कूल को चली जाई कि पवन आहार करथिले माने आमे एतु उत्तर कोन लिखिबा उपवास करथिले लेखक काहे कि बड़ दांड बा बड़ देले को बेसी जाउ नथिले बड़ देउल बा बड़ दांड पुरी रो सेठी तो से रहथिले पाठ पढुथिले तो काहे कि सेठी को से बेसी जाउ नथिले तार कारण हला जे सेई बड़ दांड बा बड़ देउल निकट रे सुसज्जित होई रहितबा गुड़िया दुकान देखिले सेठी अनेक गुड़िया दुकान रही छे धाड़ी धाड़ी एई समय तांकर पसरा मेले थांती सज्ज साज सज्जा करके तांकर सब रखी थांती झुड़ी रे तो से जेते बेले से खाद्य द्रव्य देखिले लेखकन को पाटी कोन हुए ना टाकू टाकू हुए खाइबार इच्छा हुए तांकर पाटी टाकू टाकू हुए किंतु दुखर विषय तांकर अंटा रे पैसा न थाए पाखरे पैसा न थिबारु सेठी को से जांती नाही कारण सेठी जो खाद्य द्रव्य देखिले ताको खाइबार इच्छा हुए पाटी टाकू टाकू हुए किंतु ताको पाखरे जेहेतु पैसा न थाए तेणु करी सेठी को जांती नाही माँ मैंने पिलांको सांत्वना देवाई क्यों गीत गाती एवं आमर 21 नंबर को पलि आसी आम माँ मैंने पिला सांत्वना देवाई क्यों गीत गाती कौ गीत गाती आज मामू शरद शशी मो कानू हाथ रे पड़ रे खसी यही गीत गाती तुम्हें मैंने भी शुनी माँ का पाखर तो पिला सांत्वना देवाई माँ कौ गीत गाए ना आज मामू शरद शशी मो कानू हाथ रे पड़ रे खसी এই গীতটি মা মানে গাঁতি মৃগতৃষ্ণা কণ মৃগতৃষ্ণা আমি নিশ্চিত ভাবে তুমি মানে পিলা মানে আগর নিশ্চিত ভাবে পড়ি থিব মৃগতৃষ্ণা বিষয়ে জাঁথিব যে প্রকৃতরে কণ হুয়ে না জল ন থাই প্রখর সূর্য কিরণ যেতবে প্রতিফলিত হুয়ে সেই সময় জলর ভ্রম সৃষ্টি করে ইয়াকু কুহা যায় কণ মৃগতৃষ্ণা জল নথিব কিন্তু সূর্য কিরণ যেতবে প্রতিফলিত হোথিব সে জলর ভ্রম সৃষ্টি করুথিব ହେଲା ତ ଏଇଟା ହେଉଛି ମୃଗତୃଷ୍ଣା ଲେଖକ କ'ଣ ପାଇଁ ଦୁଃଖ କଷ୍ଟ ସହି ମାଟି କାମୁଡ଼ି ପଡ଼ି ରହିଥିଲେ ଶେଷରେ ସେ କହିଛନ୍ତି ମାଟି କାମୁଡ଼ି ପଡ଼ି ରହିଥିଲେ ବୋଲି ତ କାହିଁକି ଦୁଃଖ କଷ୍ଟ ସହ୍ୟ କରି ମାଟି କାମୁଡ଼ି ପଡ଼ି ରହିଥିଲେ ନା ଲେଖକ ବାମନ ହୋଇ ସୁଦ୍ଧା ଚନ୍ଦ୍ରକୁ ହାତ ବଢ଼ାଇଥିବାରୁ ଯେହେତୁ ସେ ବାମନ ଗର୍ବକାହ ମଣିଷ ନିଜକୁ ସେ ନ୍ୟୁନ ମନେ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ଏହା ହେଉଛି ତାଙ୍କ ନମ୍ରତାର ପରିଚୟ ତ ସେହିପରି ନିଜକୁ ସେ ଚନ୍ଦ୍ର ଏ ମାନେ ବାମନ ବୋଲି ମନେ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ଆଶା ସ୍ୱପ୍ନ ସେ ହେଉଛି ଚନ୍ଦ୍ର ତେଣୁ ବାମନ ହୋଇ ସୁଦ୍ଧା ଚନ୍ଦ୍ରକୁ ଯେଉଁ ହାତ ବଢ଼େଇଛନ୍ତି ତାହା ସେହି ଦୁଃଖ କଷ୍ଟ ସହିବାକୁ ସେ କ'ଣ କହିଛନ୍ତି ନା ମାଟି କାମୁଡ଼ି ପଡ଼ି ପଡ଼ି ରହିଥିଲେ ବୋଲି ଜଣାଇଛନ୍ତି ଏତିକି ଥିଲା ଆମର କ'ଣ ନା ଯେଉଁ ସରଳ ଦେଇଛି ଆମର ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଉତ୍ତରମୂଳକ ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଇଛି ଏବଂ କ୍ଷୁଦ୍ର ଉତ୍ତରମୂଳକ ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଇଛି ତା ପରବର୍ତ୍ତୀରେ ସ୍ୱପ୍ରସଙ୍ଗ ସରଳାର୍ଥ ଏବଂ ଦୀର୍ଘ ଉତ୍ତରମୂଳକ ରହିଛି ସରଳାର୍ଥର
आगर अनेक थरो म कहि छी सरलार्थ लेखिवार ता जो शैली जे आमे सेथिरे माने जो हमरो आसी छी अंशटी कोथिरु आसी छी एवं तार लेखक बा कवि किए आमे लेखिबा तार प्रसंग लेखिबा एवं जो जहां हमरो देई छी ताकु आमे समान माने अति विस्तृत भाव रे नहे जति कि हमरो संभव जति कि आमे ताकु भलो भर बुझिबा सेही अंश को बुझे कि सेथिरे आमे उपस्थापन करिबा ए एमिति भाबरे सो माने सरलार्थ लेखा जाय एवं जो दीर्घ उत्तर मूलक प्रश्न रहुचे सेथिरे मध्ये निश्चित भाबरे आमे लेखकंक बा कविंक नाम लेखिबा एवं प्रश्नटे को पाठरु हमर आसीचि बा को गीतरु बा को पद्यरु आसी ताकु लेखिबा एवं जहां हमर प्रश्न अछि तारो उत्तर को आमे भाग भाग करी 3 4टा पैराग्राफ रे ताकु आमे वर्णना करिबा गोटे रचना लेखला पर एक संगरे आरंभ कर कि एक संगरे शेष कर देबा नाही प्रथम पैराग्राफ रे लेखक कुबा कवि को नाम लेखिबा पाठर नाम लेखिबा एवं यदि आमे संभव लेखक को विषय रे मध्ये ठीक परिचय सेठी देबा लेखक को कृति विषय रे ठीक आलोचना करिबा ता पर जई हमर जहां प्रश्न अछि ताकु आमे उपस्थापन करिबा उत्तर उपस्थापन